नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। मैं हूँ आप सभी की होस्ट एंड दोस्त एंकर जसप्रीत बब्बर। आज के एंटरटेनमेंट में मेरा भी हाथ उतना ही होगा जितना आपका होगा। आपको सभी को पता ही है। और अगर तुम हाँ कर दो तो तुम्हारी जैसी और दो चार ला दो। देखो यही एनर्जी थ्रू आउट द शो होनी चाहिए। आर वी रेडी? सर, तुम कोलगेट के अंदर क्यों जाना चाहते हो? मुझे पहले ये बताओ। यार मैं इतनी स्मार्ट तो हूँ कि मैं सवाल में जवाब तो नहीं दूंगी।